तो हेलो यूट्यूब फैमिली। तो मैंने मंगाया था इस बार न्यू अपना एलोवेरा जेल। तो मैं इसको अनबॉक्सिंग करने के बाद आपको दिखाऊंगा कि कौन सी कंपनी का मंगाया है और प्राइस वगैरह सब मैं आपको इसमें बताऊंगा। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं जल्दी से। तो सबसे पहले इसका पैक खोलते हैं यहाँ से, जल्दी से खोल लेते हैं। ये पैक लिया हमने, खोल एकदम काफ़ी इजी पैकिंग दी है, अच्छी भी है। इसको खोलते हैं जल्दी से। तो ये है अपना एलोवेरा जेल। इस बार ये बिल्कुल बढ़िया तरीके से ऐसा जाली में लपेट के दिया है इन लोगों ने। देखिए पैकिंग तो बहुत ही बढ़िया है, अमेजोन वालों की कहना पड़ेगा, एकदम प्रोडक्ट सेफ आता है। तो ये है अपना मामाअर्थ का एलोवेरा जेल। तो देख लीजिए पास से कुछ ऐसी पैकिंग आती है एलोवेरा जेल की। तो ये है 300 ग्राम का है, तो ये आपको अप्रोक्स 300 या फिर 350 का ये पड़ जाएगा आपको। अगर सेल पे है तो ये 250 का भी पड़ सकता है शायद से। मुझे भी ऐसा सेल पे मैंने तो लिया नहीं है, मुझे 300 का ही पड़ा है। तो इसके बेनिफिट्स इसमें आपको विटामिन ई मिलता है एंड 100% प्योर एलोवेरा जेल आपको इसमें मिल जाएगा। और बाकी के प्रोडक्ट में आपको जैसे 90% है या फिर 95%, 85% प्रिजर्वेटिव वगैरह डाल दिए, कलर डाल दिए, इसमें ऐसा कुछ नहीं है। तो आप ये देख लीजिए बिल्कुल वाइट कलर का जेल बेस्ड है एकदम, मतलब इसमें कोई कलर वगैरह नहीं डाला हुआ है। तो इसीलिए मुझे ये बेस्ट लगा है और मैं इसको आपका 1 या 2 या मंथ बाद यूज़ करके आपको बताऊंगा इसका रिजल्ट कैसा रहा। और ये मेनली कोई भी स्किन के लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, ड्राई स्किन हो आपकी या फिर एक्ने वगैरह होता हो या फिर आपकी काफ़ी ऑयली स्किन हो। लेकिन ऑयली स्किन वालों के लिए एक चीज़ है, आप लोग हमेशा फेस वॉश करने के बाद ही इसे यूज़ करें, क्योंकि ऑयली स्किन पर लगाने से ये और थोड़ा थिकनेस इसकी बढ़ जाती है, हल्का चिपचिपा सा लगेगा आपके चेहरे पे। तो ऑयली स्किन वाले खास कर ये ध्यान रखें, आप फेस वॉश जस्ट करने के बाद ही इसको यूज़ करें। सो थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब करें। और अगर इससे कुछ भी रिलेटेड आपको पूछना तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। थैंक यू।